तो व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो वॉशिंग मशीन और ड्रायर पर है, जिसमें हम वाईफाई वॉशिंग मशीन और जितने भी टॉप क्लास के ब्रांड हैं बोश, बीको, सैमसंग, कैंडी, वायरपूल, टीसीएल, वेंसा और तमाम के तमाम ब्रांड डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में हैं, जिनकी तमाम तफसीलात और उनकी कीमतें आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो के साथ बनिए रहिए। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।